हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल इलेक्ट्रिकल हब में। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एक और चिमनी की जो पीसीबी है हमने यहाँ पे ये रेडी करी हुई है। यहाँ पे ये देख सकते हैं। इसमें जो प्रॉब्लम थी वो मैं आपको दिखाता हूँ, क्योंकि यहाँ पे जो इन्होंने एक वीडियो भेज रखी है मेरे को कि जो जो प्रॉब्लम है यहाँ पे, तो यहाँ पे वीडियो प्ले करके आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके का यहाँ पे प्रॉब्लम है कि हमारी जो एक यहाँ पे डिजिट है वो ब्लिंक कर रहा है, और जो यहाँ पे हमारा बीप साउंड होता है वो इस तरीके से कंटिन्यू रेगुलर बज रहा है, और डिस्प्ले हमारी ब्लिंक मार रही है एक केवल। यहाँ पे इस तरीके की ये प्रॉब्लम है, और ये हमारी पीसीबी है। तो बाकी हम इसमें देखेंगे कि किस तरीके से यहाँ पे ये प्रॉब्लम हमने सॉल्व करी है, रिपेयर करी है। तो दोस्तों चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कर देना, साथ में बेल आइकन का बटन दबा देना, जिससे हुआ क्या मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे, क्योंकि मैं इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड ऐसी वीडियो अपलोड करते रहता हूँ। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं मधु इलेक्ट्रॉनिक्स, यहाँ पे ये मधु इलेक्ट्रॉनिक्स हैं, और यहाँ पे देख सकते हैं बजर साउंड डिस्प्ले आके जा रही है। ये यहाँ पे ये प्रॉब्लम थी, रिपेयर होगा या नहीं यहाँ पे देख सकते हैं। काफ़ी कुछ डिस्कस करने के बाद ये डिस्प्ले नहीं आ रही है, डाटा केबल निकाल के चेक किया, क्योंकि मैंने इनको फिर फ़ोन किया। यहाँ पे देख सकते हैं कॉल कर रखी है यहाँ पे ये। बाकी जब एक बार मेरे को फ़ोटो आ जाती है उसकी फ्रंट बैक और जो प्रॉब्लम है उसको सब मिल जाती है, तो फिर कॉल में हम जो डिस्कस होती है उसको काफ़ी अच्छे तरीके से क्लियर कर लेते हैं। तो ये सब करने के बाद यहाँ पे ये देख सकते हैं, मैंने इनसे कहा था कि यहाँ पे जो हमारी डेटा की पिन है उसको निकाल करके चेक करो, फिर भी वही प्रॉब्लम थी। फिर मैंने कहा कि इसके जो वोल्टेज होते हैं 12 और 5 वोल्ट होते हैं, मैंने कहा फ्रंट पैनल और उसमें दोनों में भेजो, दोनों में चेक करो। तो वहाँ पे भी चेक कर रहे, तो ये कह रहे हैं कि हाँ मेरे 5 वोल्ट 12 वोल्ट दोनों में ही प्रेजेंट हो रहे हैं। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं। उसके बाद ये रहा पीसीबी का, मैंने कहा बैक साइड इसका मुझे भेजो, क्योंकि बैक साइड यहाँ पे भेजा नहीं था। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये है बैक साइड इसका, और अच्छे से दिखाता हूँ मैं। ये देख सकते हैं ये है कुछ बैक साइड इस तरीके का, यहाँ पे ये देख सकते हैं। ये यहाँ पे ये पूरी पीसीबी दे रखी है, यहाँ पे ये देख सकते हैं। ये है हमारा इसका फ्रंट पैनल का बैक साइड, जो टच पैनल है हमारा ये। फिर मैंने सीधे ही कहा था, क्योंकि इसमें यहाँ पे देख सकते हैं कितनी हमें यहाँ पे डस्ट लग रही है, इसको वॉश करो अच्छे से। यहाँ पे ये देख सकते हैं पूरी पीसीबी कितनी यहाँ पे गंदी हो रखी है, और इसमें जो ऑयली है वो पूरा लगा हुआ है। ये कहीं से कहीं तक भी कोई साफ नहीं है यहाँ पे। तो इसको क्या कर दिया मैंने, वॉश करवा दिया अच्छे तरीके से। तो जैसे ही ये वॉश हुआ उसके बाद मैंने कहा फिर फ़ोटो भेजना वॉश करके। तो यहाँ पे वॉश करने के बाद इसकी हालत कुछ इस तरीके से है, पहले से देख सकते हैं काफ़ी बेटर है। जो भी हमारे कंपोनेंट हैं वो हमारे क्लियर दिख पा रहे हैं कि कहाँ पर को कौन सा ट्रैक गया हुआ है, सारा चीज़ यहाँ पे क्लियर दिख रहा है। तो वॉश की यहाँ पे देख सकते हैं फ़ोटो यहाँ पे भेज रखी है, और उसके बाद मैंने फिर चेक करने को बोला। जैसे ही यहाँ पे चेक हुई, चेक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं हमारी जो डिस्प्ले है वो आ गई। यहाँ पे ये देख सकते हैं, अगर आपको दिख रही होगी तो ये हमारी डिस्प्ले पूरी क्लियर आई हुई है। और यहाँ पे जब इसको वॉश करा और जो फॉल्ट यहाँ पे मिला, तो वहाँ पे जो फॉल्ट मिला है ये देख सकते हैं, ये रहा मेरी डिस्प्ले पूरी आ चुकी है। जो वो फॉल्ट रहा वो भी मैं दिखाता हूँ। यहाँ पे डिस्प्ले क्लियर आ गई है, और फिर यहाँ पे देख सकते हैं जो भी मेरा चार्जेस होते हैं वो यहाँ पे क्लियर ही मेंशन किया। और उसके बाद इन्होंने यहाँ पे मुझे ये वाली जो पेमेंट थी यहाँ पे देख सकते हैं, फ़ोन पे नंबर तो मेरा ये यहाँ पे जो भी नंबर था ये डाल दिया, और
जो यहाँ पे प्रॉब्लम आई थी वॉश करके जो हमें पता चला वो यहाँ पे देख सकते हैं, जो रेजिस्टेंस है ये फ्यूजेबल रेजिस्टेंस, यहाँ पे 000 इसका नंबर लिखा हुआ है। तो ये क्या है, एक फ्यूजेबल रेजिस्टेंस है ये वाली। ये हमारी हल्की सी यहाँ पे या तो टच हो रही थी या अच्छे से लगी नहीं थी, ड्राई सोड हो गई थी। यहाँ पे ये देख सकते हैं सब फ्यूजेबल रेजिस्टेंस हैं ये, सिंगल जीरो, डबल जीरो, 000, इसका मतलब है कि यहाँ पे फ्यूजेबल रेजिस्टेंस लगी हुई होती है। तो यहाँ पे इसको प्रॉपर चेक करने से हमारी क्या हो गई, डिस्प्ले जो है पूरी अच्छे तरीके से यहाँ पर आ गई है। देख सकते हैं फुल डिजिट है, कोई बीप नहीं कर रही है, नॉर्मल है और यहाँ पे चल गई है अच्छे तरीके से। तो उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं मैंने उनसे बोला भी था कौन सी रेजिस्टेंस ओपन मिली उसकी फ़ोटो भी भेजना, क्योंकि मेरी कॉल पे बात हुई थी। तो यहाँ पे इन्होंने भेज दिया। तो यहाँ पे देख सकते हैं 250 के लिए कह रहे थे, तो यहाँ पे समय काफ़ी कम लगा था, तो मैंने कहा ओके। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा गूगल पे अकाउंट है उसमें हमारे पेमेंट आ चुकी है। उसके बाद इसी के साथ यहाँ पे पूरी चिमनी की जो पीसीबी है वो हमारी रिपेयर हो जाती है अच्छे तरीके से, और काफ़ी अच्छे तरीके से मैनेज हुआ और अच्छे तरीके से रिपेयर हुई। तो यहाँ पे देख सकते हैं फाइनली पीसीबी रिपेयर हो चुकी है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और अपने दोस्तों पे भी शेयर करना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुँच सके।